आज हम उसे अनबॉक्स करने वाले थे। चलो हम आपके साथ अनबॉक्सिंग करते हैं। हाँ। पहले हमको मिला है चॉकलेट्स, कैडबरी का चॉकलेट 2 पैकेट मिला है। मैंने दीदी को गिफ्ट किया था और ये हम मम्मी पापा की तरफ से हमें मिला था। मुझे खोलने के बाद मैंने पेन मेरा अनबॉक्सिंग करते हैं। दीदी आप खोलो। नील को मिला है किटी वाला डॉल। पिंक कलर माय फेवरेट किटी। वाव, थैंक यू मम्मी पापा। अभी है माय टर्न। अच्छा मेरा गिफ्ट भी खोले। हाँ चलो अभी तुम साइड में चलो ये है मेरा गिफ्ट। सो जाओ चलो हाँ चलो धूप पड़ो। नेल आर्ट किट। सो गाइस मुझे मिला है नेल आर्ट किट। मुझे कब से चाहिए था नेल आर्ट किट। चलो देखो बहुत दिनों तक ये देखो नेल आर्ट किट चाहिए था। उसमें बहुत सारी चीज है। ये क्या स्टिकर्स भी है? हाँ उसमें स्टिकर्स भी है, फेक नेल्स भी है। देखो कितना सुंदर हुआ है। और मेरा ये कितना सुंदर है। किट्टी। थैंक यू मम्मी पापा। थैंक यू। Bye bye. See you in the next video. Bye bye.